कुछ लोगों को लो इम्यूनिटी होने के कारण बार बार जुकाम की समस्या होती रहती है। जुकाम के कारण गले तथा नाक के कई रोग भी हो जाते हैं और आंख तथा नाक से पानी बहता रहता है और कई बार तो जुकाम के साथ बुखार की समस्या भी आ जाती है। छोटे बच्चों में जुकाम के कारण नाक बंद, छाती जाम जैसी समस्या आम ही देखने को मिलती है। वैसे तो मार्केट में जुकाम की ढेरों दवाइयाँ उपलब्ध हैं, लेकिन आज हम कुछ ऐसे घरेलू आयुर्वेदिक नुस्खे लेकर आए हैं जिन्हें अपनाकर आप जुकाम की समस्या को दूर कर सकते हैं और जिनके इस्तेमाल से आपको कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा।